स्वागत है आपका हमारे YouTube चैनल में। तो फिर गाइस, पहले हम इसको इंट्रोड्यूस कराने से पहले कि ये क्या है या नहीं है, मैं आपको एक बात कह देता हूँ कि आप मेरे वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना क्योंकि हमें अपने सब्सक्राइबर्स बढ़ाने हैं। सो गाइस, हेलो टू माय यूट्यूब चैनल। सो गाइस, आज मैं आपके लिए लेके आ गया हूँ एक सीडो वाली कंपनी की 1:1 नेट स्केल सिमुलेशन रिमोट कंट्रोल कार। सच में गाइस, ये रिमोट से कंट्रोल होती है, रिमोट कंट्रोल्ड कार है। हमें देख भी सकते हैं यहाँ पे लाइट ब्लास्टर लिखा है, यहाँ पे भी सीडो लिखा है। पहले गाइस मुझे भी ये स्पीडो ही लगा था, लेकिन ये गाइस ये सीडो है, तभी तो देखो लिखा है फॉलो आसान सीडो टॉयस। आपको शायद क्लियर ना दिख रहा हो। वेल गाइस, अगर आपको यहाँ पे पी दिख रहा है तो मुझे कमेंट में ज़रूर बताना, नहीं दिख रहा है तो नो लिखना, यस दिख रहा है तो यस लिखना। ओके गाइस, बस जैसा कि आप देख सकते हैं कि इसमें बस सेल जो है ना, बैटरी जो है ना, वो डली हुई नहीं है। लेकिन मैं तो उसे कल लेके आ गया था, लेकिन मैं अनबॉक्सिंग की वीडियो आज बना रहा हूँ। बस ये देखिए, ये है सब कुछ, पीछे से उसका डायग्राम बना हुआ है। तो आ जाइए गाइस, खोलते हैं। जब तक आज मैं इसे खोल के बाहर निकालें तब तक आप वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना। हाँ जी, देखिए एक स्क्रू लगा है यहाँ पे और दूसरा स्क्रू लगा है यहाँ पे, तीसरा लगा है यहाँ पे, जैसा कि अभी आप देख ही पा रहे हो। पहले हम गए जो मोट वाला स्क्रू निकालते हैं। गाइस, जब तक मैं खोल रहा हूँ तब तक वीडियो को लाइक कर देना। हाँ जी, तो गाइस मैंने इसको खोल दिया है। ये है गाइस हमारा रिमोट, जो कि गाइस अभी फुल वर्किंग कंडीशन में है। ये हमारी गाइस कार, इन दोनों को मैं एक्सप्लेन करूँगा, पर पहले आप स्क्रूज देखो। ये देखिए गाइस, डिब्बा ऐसा है, एक स्क्रू डलता है इस वाले कोने में, इस वाले होल में, दूसरा स्क्रू डलता है इस वाले कोने में, तीसरा स्क्रू डलता है यहाँ। और गाइस, ये हैं हमारे तीनों स्क्रू तो नहीं कह सकते, जिस तरह से काले काले हैं। मैं आपको एक दिखाता हूँ, बाकी सारी वैसी हैं। ये देखिए पहला, ये दूसरा और गाइस ये तीसरा। तो गाइस ये देखिए, ये कार गाइस बहुत ज़्यादा मस्त है। ये गाइस पीछे से, अब मैंने इसे यहाँ से ऑन किया और ये है गाइस इसका रिमोट कंट्रोल। जैसे कि अभी आप देख ही सकते होंगे कि ये चल रही है, लेकिन अभी अच्छी नहीं चल रही है, मैं आपको अभी बताता हूँ। सो गाइस ये देखिए, जैसा कि अभी आप देख सकते हैं, कार पीछे जा रही है, आगे आ रही है, पीछे जा रही है, आगे आ रही है। ये गाइस जो कार है ना, ये गाइस इस रिमोट से कंट्रोल हो रही है। आपको बात आई रही होगी। ये देखिए गाइस, बहुत ही ज़्यादा एलिगेंट है। अब मैं आपको वीडियो स्टॉप करके बताता हूँ। हाँ, सो गाइस मैं आपसे कहता था कि गाइस ये देखिए, ये नीचे वाले टायर चलते हैं, जैसे ही हम छोड़ देंगे, ये देखिए मैंने ये बटन दबाया, टायर चलने लग गए, दबाया चलने लग गए। वहाँ पे भले ही आपको क्लियर ना दिख रहा हो, लेकिन मैं यहाँ पे दिखाता हूँ। यहाँ पे गाइस गद्दा है ना, देखिए। अगर आप प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर दिएगा। हमारे बहुत ज़्यादा कम सब्सक्राइबर्स हैं। हमारे वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा। ये देखिए गाइस, बहुत ज़्यादा मस्त है। और गाइस ये इसका एंटीना है, जिससे इसको सिग्नल मिल रहा है कार को, रिमोट कंट्रोल कार जो है। और गाइस ये हो, यहाँ पे भी सीडो लिखा हुआ है। तो गाइस अब हम इसे बंद करते हैं। अब हम आपको डब्बे में जो फीचर्स लिखे हैं हम आपको वो बताते हैं। पहले हम इन सबको पैक कर लें फिर से। अब मैं आपको बताता हूँ कि आप इन सबको कैसे पैक कर सकते हो। पहले आपको करना है रिमोट को। अगर आप वेल गाइस, मैं आपको करते करते एक और बात बता दूँ कि अगर आप कोई चाहते हो कि आपको मिल जाए कहीं से भी, तो फिर गाइस आपको आना होगा पंजाब में आके आपको आना होगा कपूरथले में, डिस्ट्रिक्ट कपूरथले में आने के बाद में आपको जाना होगा फगवाड़े में। ठीक है, फगवाड़े के आपको ना बस स्टैंड पे जाना है। बस स्टैंड पे आपको विशाल मेगा मार्ट दिखेगी, है ना। वहाँ से अंदर जाके ना एक ना टॉयस वाला सेक्शन होगा। पहले सीधे जाना है काउंटर पे, काउंटर से सीधे ही जाते रहना है।
जैसे कोई सुपर मार्केट होती वैसी है। फिर वहाँ पे जाके आपको एक टॉयस वाला सेक्शन मिलेगा, वहाँ से जाके मैंने ये लिया है गाइस। बहुत ज़्यादा मस्त है, आप भी ज़रूर लेना। ये वैलिड ऑफर है गाइस, मिस से तो बिल्कुल भी मत करना गाइस। ये देखिए पीछे से ऐसे जोड़ना है गाइस। बहुत ज़्यादा मस्त कार है। आई होप कि आपको भी ये कार पसंद आई होगी। तो गाइस ये देखिए अब तो ऐसे पैक हो चुकी हैं ये गाइस। अब बारी है डब्बे के फीचर्स बताने की। सो गाइस यहाँ पे वो हमें बता रहे हैं कि यहाँ पे आप ले सकते हो ग्रीन कलर वाली भी ले सकते हो, येलो कलर वाली भी ले सकते हो, बल्कि हमारी गाइस ऑरेंज कलर वाली है जैसे कि आप देख ही सकते हैं। और गाइस आप रेड कलर वाली भी ले सकते हो। और गाइस ये 4+ एजेस हैं, 4 साल से कम वाले बच्चे प्लीज़ ना लें। और गाइस इसके अंदर फॉरवर्ड और बैकवर्ड करने की पावर है, रिमोट से होता ही है, मैंने आपको बताया था ना। नहीं पता तो पीछे लगे कर लेना एक बार। यहाँ पे लिखा है लाइट ब्लास्टेड 3D कलरफुल लाइट C2। ये गाइस ग्रीन कार की एक बड़ी सारी फ़ोटो बनी हुई है और पीछे है ना मेन फंक्शंस। सो गाइस ये गाइस हरियाणा में बनी है, मैंने यहाँ से स्टिकर हटा दिया था। यहाँ पे भी लिखा गाइस 3 साल के बच्चे ना चलाएं, एक से लेकर 3 साल तक के बच्चे। यहाँ पे भी लिखा गाइस ये देखो बैटरीज नॉट इंक्लूडेड, रिमोट के साथ भी ऐसे ही लिखा है। और गाइस मैं आपको सेफ्टी प्रिकॉशंस दे देता हूँ, आप इसको बैठ के पढ़ते रहना। गाइस बहुत मस्त कार है। अब आप इस कार का प्राइस सुन लो। हाँ सो गाइस इस कार का प्राइस है 350, 350 गाइस। ये कार आपको 350 में मिल जाएगी। 350 में गाइस आपको मिलेगा एक रिमोट, देखिए गाइस मैं आपको दिखा रहा हूँ। 350 में आपको एक ये मिलेगा। और गाइस 350 में गाइस आपको टोटल 5 चीज़ें कैसे मैं बताता हूँ, 6 सच, एक ये, एक ये, एक ये, एक ये, एक ये, एक ये, एक ये। अब मैं गाइस गिनता हूँ कि 6 ही हैं, कहीं मेरी गिनती तो नहीं गलत, मतलब गाइस सच में मेरी गिनती गलती है। जितने भी हमारे वीडियो को मिनट हो चुके हैं ना, 7 मिनट उतने ही हैं। सो गाइस अब हम एक बार आपको फिर से दिखा देते हैं। अगर आपको कोई नया भाई बहन कोई पेरेंट्स अगर नए अभी आए हैं, पहले वो नहीं देख रहे थे, तो उनके लिए यूज़र्स मैनुअल देख ही सकते हैं गाइस। बहुत ज़्यादा मस्त कार है। अगर वर्स और गाइस ये देखिए जो ये वाला बटन है ना, इससे गाइस आप ना रिवर्स कर सकते हो, इससे आप इसे फॉरवर्ड कर सकते हो, इसे बैकवर्ड। जैसे कि गाइस अभी हमारी कार कंट्रोल हो गई है। हाँ जी सो गाइस हमारा वीडियो अगर लंबा हो गया हो तो मुझे माफ़ कर देना। तो फिर गाइस अब हम इसको सारा कुछ करके दिखाते हैं। आपने ऐसे ही सब कुछ करना है, तभी आपकी कार सेफ रहेगी। और सबसे पहले आपको रखना है रिमोट को आपने एक स्क्रू से कस देना है। और गाइस स्क्रूज अगर आप घुमा भी दोगे ना तो भी गाइस कोई इतना फ़र्क नहीं पड़ेगा, लेकिन स्क्रूज को जो है ना उसे ना ठीक से रखना है। मतलब स्क्रूज अगर आप घुमा दोगे ना, मेरे कहने का मतलब इतना सा है, स्क्रूज को अगर घुमा दोगे ना तो फिर तो गाइस आपको कार बड़ी संभाल कर रखनी पड़ेगी। तो गाइस कार फिर बच नहीं सकती ना, तो कार तो फिर अंदर ही डरमाडोल होती रहेगी। गाइस जैसे मैंने आपको पहले भी बताया था, इस कार का प्राइस गाइस सिर्फ 350 रुपीज़ है। आप अपने डैडी से कह के कह सकते हैं कि मुझे एक 200 का नोट दे दो, एक 100 का नोट दे दो और एक 50 का नोट दे दो। ये कैसे करने होगा, वो ना लेकिन पता नहीं क्यों बंद ही नहीं होता। हाँ सो गाइस ये देखिए
ये यहाँ से इसका बॉक्स देख लीजिए, ये देखिए। चलिए अब इसे अंदर डालते हैं। अंदर डालने के लिए गाइस आपने यही वाला मैनुअल यूज़ करना है जो आपको। और गाइस आपको इस केबल को ना जैसी आपको दी गई है ना तो वैसे ही डालना है। तो गाइस मुझे एक दिन मुझे थी इसलिए मुझे भूल चुकी है। अब गाइस आप देखोगे कि जैसी स्टार्टिंग में मैंने आपको वीडियो दिखाई थी वैसे ही चल रही है। गाइस हमारी वीडियो 10 मिनट की हो चुकी है। बाकी गाइस थैंक्स हमारी वीडियो देखने के लिए। थैंक्स गाइस हमारी ये वाली वीडियो देखने के लिए। अगर आपको हमारी ये वीडियो अच्छी लगी तो हमारे वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना और बाकी सारे वीडियोस को भी लाइक करना ना भूलना। और हाँ गाइस, कमेंट दोस्तों के साथ भी शेयर करना और कमेंट भी करना प्लीज़ गाइस।